फूलकोबी को काटिकी भलसे हलदी पानी धोई नहीं आउ आलू नहीं आलू फूलकोबी की पूरा छोट साइज करके एभली भाव में काटी नेबे। काटी सारा पर ये पकई नवा फास्ट हलदी गुंड एमती भाजी खाइबे कोबी बहुत सुंदर टेस्ट लगे। सब गोटे प्रकार खाइले भी बहुत बोर लगी था। ये पकई नवा स्वाद अनुसार लुण और लंका गुंड आप जी राग खाइबे से अनुसार आप राग देखिए पकेबे। ये मुझे पकई नौ गोटे चामच रु टिके अधिक चाउल चूना 1.5 चामच पकई चाउल चूना बेसी पकेले आपंकर कोबी भाजला बेले खोलपा भाई बाहरी पड़ो से अनुसार देखिए पकेबे। पकई नवा कॉर्नफ्लोर पाउडर मुझे कॉर्नफ्लोर पाउडर नहीं 2 चामच गोटे बड़ साइज कोबी नहीं 2टी आलू नहीं 2 चामच कॉर्नफ्लोर पाउडर आउ 1.5 चामच हम चाउल चूना एथर ताको भल भाव में गोल नवा। नवा गोटे चामच अदा रसुण पेस्ट पकईकी भल से ताको गोल नेबे। एथर 10-15 मिनट छाड़देवा। चामच जीरा गुंड इधर मु पैन बसई देछि पैन ताती गला ये मुझे पकई नौ 2-3 चामच रिफाइन तेल को सबुआड़े करनवा। एथर कोबी मु जीरा गुंड पकई भल भाव में गोल नवा। तेल ताती गला एथर पकई नवा गोल रखि कोबी। तर गैस फ्लेम को मीडियम करी भल से घोड़े नवा। तर घोड़नी काढ़ी नवा काढ़ी नहीं टिके गोड़े नवा। गोल नाला छाड़दवा आउ थे घोड़ेदवा आउ टे सीझा लगे। गैस फ्लेम को पूरा मीडियम रखिए। बहुत बढ़िया से हो तार लुक देखंतु बहुत बढ़िया देखा जाउछि। देखले जमती आपन लागो पूरा सांग सांग खाइदेवा को मन हो एते सुंदर टेस्ट लगे। एमती कॉर्नफ्लोर आउ चाउल चूना देके भाजिले आपको आप पखाड़ गरम सबुथिरे खाई पारिबे। खाली पाटे भी प्लेट नहीं खाई पारिबे। निश्चित भाव में ट्राए करंतु एमती भजा। एथोड़ा प्लेट को काढ़ी नवा टिके भजा नबे पूरा भात खाईदेवे। पिला माने खाइबा को बहुत पसंद करेंगे कहीं अलग टाइप भजा को ए भजा खायापी कोबीर बहुत सुंदर टेस्ट। या आप न बनले जानीपर यार टेस्ट केते सुंदर। देखो रेडी है। आशा करछि आपन को वीडियो पसंद आथिबो। जदि पसंद आसे गोटे लाइक करेंगे फ्रेंड रिलेटिव सहित शेयर करेंगे। चैनल जदि नुआ अच्छा चैनल गोटे सब्सक्राइब करने। सब्सक्राइब कला पाखे बेल आइकन को प्रेस करेंगे आपण पाखे मोर प्रत्येक नुआ नुआ वीडियोर नोटिफिकेशन प्रथम पहुँच पार। आज मु विदाय नौ पुणी देखा आपन सहित गोटे नेक्स्ट वीडियो से पर्यंत रही। नमस्कार। जय जगन्नाथ।